हम भारतीय लोगों में ये एक बहुत गंदी आदत है, जो चीज जितनी ज्यादा सस्ती हो उतनी उसकी वैल्यू हम कम करते हैं। अब आप अमरूद को ही देख लीजिए, इतने कमाल की चीज है कि अगर सारे लाभ आप लोगों को पता लग जाए तो 500 से 600 रुपए किलो से कम मुझे नहीं लगता है ये आपको मार्केट में मिलने वाला है। और 3 लाभ तो मैं आपको अभी बता सकता हूँ। सबसे पहला, अगर किसी को कब्ज रहती है तो इन सर्दियों में 200 से 250 ग्राम के करीब पके हुए अमरूद, बिना बीज के अमरूद को आप चबा चबा कर सेंधा नमक डालकर रोजाना खाना प्रारंभ कर दीजिए, अगर आपको कब्ज की समस्या से प्यार नहीं है तो। दूसरा, अमरूद को उपलों की आंच में भूनकर उसके ऊपर अजवाइन और काला नमक छिड़क कर खाना अगर आप प्रारंभ कर देते हैं तो छाती में जमा बलगम बड़ी आसानी से बाहर निकल जाता है और सर्दी, खांसी, जुकाम जैसी समस्याओं में बहुत